প্লেন, মানে কোশ্চেন কোশ্চেন খন দেখি পাৰছ, দ রিফ্লেকশন অফ দ্য প্লেন দিস ইন দ্য প্লেন দিস, তাৰ মানে গোটে সলিউশন যাব পূৰ্ব তুমি টিকে গোটে জিনিস বুঝাউছি আগে। সপোজ এটা গোটে প্লেন অছি এমতি, সপোজ দিস ইজ এ প্লেন, আউ গোটে পয়েন্ট যদি এটি রহিলা তাহলে পয়েন্ট র ইমেজ পাই আমি ফর্মুলা জানিছি, এইটি হেলা তার ফুট অফ পারপেন্ডিকুলার, এইটি হব ইমেজ, এই জিনিস আমি ডিসকশন করছি, তুমি বোর্ডরে বি করিথিবো সে জিনিস, মানে তুমি যেতে পড়িথিবো বোর্ড এক্সাম প্রিপেয়ার করিথিবো, এটি কোন কইছি সে কোশ্চেনটা দেখাইবি শো করিবি আউথরে, না কোশ্চেন অছি তোম পাখে ভিজিবল অছি স্যার? স্যার অছি অছি তো, ঠিক অছি আগে সে কইছি তো, কিন্তু এটি কোন কইছি রিফ্লেকশন অফ দ্য প্লেন ইন দ্য প্লেন দিস, দেখো দুইটা প্লেন কেস রে ফার্স্ট কথা আইদার দুইটা প্যারালাল হবে না হলে ইন্টারসেক্টিং করিবে, যেমনি দুইটা লাইন পাই তিনটা কেস আছে, তিনটা কেস কোন আইদার দে আর প্যারালাল অর দে আর ইন্টারসেক্টিং অর দে আর স্কিউ, স্কিউ লাইন কথা কন্ডিশন জানিছ যে নাইদার প্যারালাল নর ইন্টারসেক্টিং, কিন্তু প্লেন পাই কেবে সে হব কি, প্লেন পাই যে প্যারালাল হনুতবে ইন্টারসেক্ট করনুতবে সে সিচুয়েশন পসিবল কি? নো স্যার কেবে হব দুইটা প্লেন টাইনা সামনে ইম্প্যাক্ট করি না, ও চাইবো প্যারালাল গোটে প্লেন ইকুয়েশন কইপারিবো স্যার? 2x প্লাস 2y প্লাস 2z মাইনাস 6, 2x প্লাস 2y প্লাস, ঠিক আছে তুই কইছ 2x প্লাস 2y, এটা রশ্মি আনসার করছি বলে আজ্ঞা, 2x প্লাস 2y প্লাস 2z, হ্যাঁ তারপরে প্লাস 4, হ্যাঁ প্লাস 4 ইকুয়াল টু, যদি মাইনাস 6 কর দব সেটা সেম প্লেন কু বুঝাইবো, তার সাথে প্যারালাল বুঝাইবো নি, বোথ দ্য প্লেনস আর কোইনসাইডিং, তার মানে যদি দুইটা দুইটা প্লেন দেইছি, দুইটা প্লেন না ইকুয়েশন আছে, তাহলে আমি সে প্লেন না দুইটা ইকুয়েশন দেখি কি আমি জানি দবা যে আমার প্যারালাল কি নুহন্তি, ইয়েস স্যার, তাহলে ডিআরএস টাকু যদি গোটে প্লেন ইকুয়েশন অছি এ এক্স প্লাস বি ওয়াই প্লাস সি জেড প্লাস ডি ইকুয়াল টু জিরো, আ সহ যে প্যারালাল হব তার ইকুয়েশন এভাবে রহব এ এক্স প্লাস বি ওয়াই প্লাস সি জেড প্লাস আউ গোটে কনস্ট্যান্ট, মানে এটা যদি ডি ওয়ান নেই এটা ডি টু নেবি, তাহলে সেটি যদি দুইটা প্লেন প্যারালাল নর্মাল ইয়ে সম্ভব, বুঝি পারছ না? দেখো নাহলে মু গোটে জিনিস বুঝ, গোটে মিনিট সি লাইট হয়ে যাচ্ছে, দেখো মো হাতটা এটা গোটে প্লেন রইলা, যদি ইয়ে আউ গোটে প্লেন তার সাথে প্যারালাল আছে তো নর্মাল যোটা প্লেন, ইউ ক্যান সি মাই পাম ইজ দ্য প্লেন এন্ড দিস পেন ইজ দ্য নর্মাল টু দ্য প্লেন, ওকে ইফ আনাদার প্লেন ইজ প্যারালাল টু ইট তাহলে এই যে পেনটা বি তার সাথে নর্মাল ভাবে কাম করিব, তাহলে সেটি নর্মাল ডিআরএস সব চেঞ্জ হব কি সেম রহিব? নো স্যার, বুঝি হলা? তো যেতবেলে আমি দুইটা প্লেন র মানে প্যারালাল প্লেন ইকুয়েশন নবা সেতবেলে আমি কোন করিয়া না তার তুই যে কইছিল 2x + 2y + 2z + 4 = 0 বাস সেটা 2 কমন নে গলে x + y + z + 2 = 0 এ হই যাব, তার কোন কনস্ট্যান্ট টার্ম হি কেবল চেঞ্জ হবো, তাহলে সেটি যেতে যদি আমাকে প্লেন ইমেজ পচারছি, দেখো এটা গোটা প্লেন আছে
आ सहित पारालाल ये आ गोटे प्लेन रहा तले जदि आर इमेज पचार आर इमेज टाइम तलुक आसव जमी लाइन को एल वन एल टू एम एल थ्री एम डिनोट कर जाए प्लेन को पाए वन पाए टू पाए थ्री तले एटा देखो एटा ए प्लेन नो ना देले पाए वन एटा हला पाए टू तार इमेज जोडा एटा पाए थ्री पाए वन इक्वेशन जाना थी पाए टू रो इक्वेशन जाना थी पाए थ्री रो इक्वेशन दरकार तले पाए जोडा पाए वन रो नॉर्मल होतबो डीआरएस ऑफ नॉर्मल पाए टू रो भी डीआरएस ऑफ नॉर्मल सेम थीबो तले पाए थ्री रो भी सेटा डीआरएस ऑफ नॉर्मल यूज होई परबो कि नहीं जीरो माइनस टू जीरो पॉइंट प्लेन ऊपर रही हो कि नहीं देख लो कि पॉइंट नौ माइनस टू जीरो जीरो पॉइंट प्लेन ऊपर रही हो कि नहीं कमी जानवे जदि से पॉइंट प्लेन को सटिस्फाई कर जो दीटा पॉइंट लिखी दीटा पॉइंट से पाई टू ऊपर रही है मुझे कौन से गोटे पॉइंट को कंसीडर करी मैंने आइदर एक्स आउ वाई दीटा को जीरो करके जेड इक्वल समथिंग बाहर कर देबी किबा एक्स आउ जेड को जीरो करके वाई इक्वल समथिंग बाहर कर देबी तले मु जे कौन से गोटे पॉइंट पाई परबी तले ए जो पॉइंट रहिला आ ऊपर ए जो पाई 2 ऊपर जे कौन से गोटे पॉइंट अछि तार रिफ्लेक्शन टा पाई 3 ऊपर रहिबो कि नै कारण पाई 3 इज द इमेज ऑफ पाई 2 तले इमेज पाई हम फार्मूला जान छथिं विथ रिस्पेक्ट टू पाई 1 तापर तले ए पॉइंट रे बाहर कर दियो बर्तमान आर डीआरएस ऑफ नॉर्मल जना पड़ी गला आउ कौन पॉइंट मिल गला पॉइंट मिलला परे तापर इक्वेशन बाहर परबो बुझी हला ना बुझी हला नी केस ना आउ तो रिपीट करबी इज माय वॉइस क्लियर सर आउ तो टिके कह दियंत अच्छा देखो एटी देखो आमे डिस्कशन करचोंदी आजि इमेज ऑफ ए प्लेन विथ रिस्पेक्ट टू अनदर प्लेन इमेज ऑफ ए प्लेन विथ रिस्पेक्ट टू अनदर प्लेन हियर टू केसेस दीटा केस कौन ना पाए वन और पाए टू दीटा प्लेन रो इक्वेशन जणा थिबो पाए टू रो इमेज इज पाए थ्री पाए टू रो इमेज पाए थ्री तो पाए थ्री रो इक्वेशन आमको दरकार अप टू दिस यू आर क्लियर पाए वन आउ पाए टू आर इक्वेशन ए दिरा जणा थिबो हमको एटा इक्वेशन एटा हला हमर क्वेश्चन मार्क पाए 3 रो दीटा केस कोन ना फर्स्ट केस मु डिस्कशन करछि जेतरा पाए वन आउ पाए टू पैरेलल हेबे यदि पाए वन आउ पाए टू पैरेलल हेले से जगह रे हम केमिदि अप्रोच करिबा देखो यदि पाए 3 रो इक्वेशन दरकार गोटे प्लेन रो इक्वेशन पाए हम कोन कोन रो रिक्वायरमेंट गोटे पॉइंट आउ डीआरएस ऑफ नॉर्मल एतिकी दरकार पाई वन आउ पाई टू जब पैरेलल हेले सॉरी जस्ट यू आर सेइंग समथिंग नो सर ओके शुड आई कंटिन्यू यस सर ओके सी पाई वन एंड पाई टू बोथ इक्वेशन आर गिवन एंड दे आर डीआरएस ऑफ नॉर्मल आर सेम यदि आर अछि 1 1 1 ताले पाई 1 रो भी थिबो डीआरएस ऑफ नॉर्मल 1 1 1 ताले पाए 3 रो डीआरएस ऑफ नॉर्मल 1 1 1 आसी गला कारण से तीनटा को पैरेलल हिग रहिबे सेकंड नेक्स्ट केस नेक्स्ट आउ कोन ना पॉइंट दरकार पॉइंट पई आमे को करिया ना पाए 2 ऊपर गोटे पॉइंट कंसीडर करिया पाए 2 डा कोन एति की जो मु देति की ड्रॉ करिछि सेति के रेस्ट्रिक्ट अछि की एटा इनफेरेली सब पटु बढि दिबो इयाड को बढि दिबो माने एटा भी हि परिबो पाए 2 इनफेरेली बढि दिबो तो जोटी बढिला गोटे जगह रे जाई की सपोज एक्स एक्सिस की को जगह वाई एक्सिस की जेड एक्सिस का को इंटरसेक्ट को तो तले हम पॉइंट पई को करबा ना आइदर एक्स वाई बोथ को जीरो पुट कर दियो जेड बाहर कर दियो तने एई भला गोटे पॉइंट मिल परबो एई जगह को करली एई जगह एक्स आउ जेड दीटा को जीरो बोली पुट कर देली वाई रो वैल्यू बाहर गला ओके तापर वाई रो वैल्यू बाहर ला पर पॉइंट मिल गला हमें जो इमेज पई फार्मूला
गोटे फर्मुला सर्टकट फर्मुला तुमको देखी एक्स माइनस एक्स नॉट बाय ए इक्वल टू वाई माइनस वाई नॉट बाय बी से भाला गोटे फर्मुला देखी तो इमेज बाहर कर दलो से इमेज पॉइंट कौन जहाँ बेले पाए थ्री उपर रहिबो यदि पाए थ्री उपर रहिला पाए थ्री रो डीएस सब नॉर्मल जना अछि पॉइंट मिलीगला ताले ए फर्मुला पकाइ दो ए इनटू एक्स माइनस एक्स नॉट प्लस बी इनटू वाई माइनस वाई नॉट ए जो फर्मुला मोस्ट फंडामेंटल फर्मुला सेटा पकेला पर पॉइंट मिलीगला डीएस सब नॉर्मल जना अछि प्लेन इक्वेशन बाहर परबे कि नै ओके सर इज इट क्लियर और आउथर कहिबि अच्छा ठीक है जदि एटा क्लियर ना मु एई जो सॉल्यूशन टा आरो केस टा कोन ने नेक्स्ट केस हला पाई 1 आ पाई 2 पैरेलल हेबेनी त माने कोन एबल सिचुएशन दिबो एरा अछि पाई 1 सपोज पाई 2 टा तासा पैरेलल नो माने इंटरसेक्ट करछि त माने सपोज एमिति गला एमिति रहला पाई 2 टा तको एटा रहला लाइन ऑफ इंटरसेक्शन एटा सुनो एटा एपड को बढी छि जो पाई वन एटा पाई वन टा बोथ साइड रे बॉडी सपोर्ट एटा ला पाई 2 तले पाई 2 रो रिफ्लेक्शन टा मु सेटा रेड कलर ड्रा कर छी एमदी रहबो ई भले पाई 2 रो रिफ्लेक्शन टा माने जदी एटा मिरर भले काम कला कोटा पाई 1 टा तले पाई 2 रो इमेज टा ई भले हिक रहबो तो से केस रे हम केमदी बाहर करिया वर्तमान मु से जिंस टा सॉल्यूशन कर छी तमे देखिनियो एटा हला क्वेश्चन नंबर 47 जो जोटा अछि सी हियर ए जगह रे पाई 1 तमे देखिला को पॉइंट रे बुझि पन्नो मु तो पूरा क्लियरली लिखि छी देखो बुझि परछो कि नै यस सर बुझी हला तो आज्ञा सेटी हमें कोन करले डीआरएस ऑफ नॉर्मल पाई तीन पैरेलल केस रे तीनटा कर डीआरएस ऑफ नॉर्मल सेम थिला किंतु एटी डीआरएस ऑफ नॉर्मल सेम रहिबोनी सेति लागि हमें कांसेप्ट ऑफ कोटा जो फैमिली ऑफ प्लेन रो कांसेप्ट सेंटर से क्वेश्चन बोले सेटा लैम्डा माने के करा हबो तबरे बस फैमिली ऑफ प्लेन रे फर्स्ट प्लेन इक्वेशन प्लस लैम्डा टाइम सेकंड प्लेन इक्वेशन तापरे हमको गोटे पॉइंट रो इमेज दरकार देखो त माने जदी मु एडी गोटे पॉइंट नौ छी गोटे पॉइंट नली ताले तारो इमेज विथ रिस्पेक्ट टू इट्स इमेज जाई कि जहा बेले पाई थ्री ऊपर रहइबो तो सेति लागि जे कोन से गोटे पॉइंट को कंसीडर तो पॉइंट को कंसीडर करे पे एडी देखो हम एमि नली पाई 2 ऊपर गोटे पॉइंट दका ना मु एडी एक्स आउ जेड को जीरो नै गेले काहे कि ना माइनस माने हमको इंटीजर नंबर आसीबो यदि मु वाई आउ जेड को जीरो नै धांती ताले एक्स एथा 3/2 जोटा के कम्प्लिकेटेड ही था तो से लगे मुझे कौन कल एक्स आउ जेड को जीरो नहीं गला वाई इक्वल टू माइनस वन आसे पॉइंट मिल गला पॉइंट मिलला पर ये जो फर्मुला ये फर्मुला तो मन रही मन रही इमेज सर इमेज टा बाहरी गला इमेज बाहर ला पर ये जो पॉइंट टा पाई थ्री उपर गोटे पॉइंट ताले ए इक्वेशन को सैटिस्फाई करियो इक्वेशन सैटिस्फाई करले लैम्डा वैल्यू आसी गला तापर आसी आंसर अच्छा जयश्री आई होप जयश्री क्लियर हला अन्य माने स्मृति एड़ा
ये गूगल ये जो कौन गूगल का नाम है ये सर बुझिले बुझिल लो रश्मि किए कौच मु सुन जानी पड़ूनी I hope clear hello, samaste. Yes, sir. Okay. Next, ठीक अच्छे लाइन्स दिस दिस एंड द प्लेन दिस इफ द इक्वेशन ऑफ द प्लेन पासिंग थ्रू द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ लाइन L1 एंड L2 and perpendicular to the planes P1 and P2 match list eta lomba question kolle hobo suno first kotha L1 and L2 ra point of intersection kemdi bahari seta jana achi ki eta line na equation kemdi kariba kahilu sir R1 ne ki taku tar solve kale dita ko R1 R2 ne ki dita line ठीक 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 कांसेप्ट माने L1 इक्वेशन इक्वल टू K1 बा तू जरा को जो R1 ताले सेठी x as जीवो 2R1 plus 1 y equal to minus R1 z equal to R1 minus 3 सेमती L2 रो इक्वेशन को R2 नहीं है ता परे ताकु को करो ना R x टू तार x से तो इक्वल करो R y को तार y से तो इक्वल करो ता परे से धीरे सॉल्व करले R1 और R2 सुनो x को x सहित y को y सहित यदि इक्वेट करू छ R1 और R2 रे दुटा इक्वेशन आसी वाला ताको सॉल्व करले R1 और R2 रो वैल्यू मिलि जिवो ताको ने कि R1 रो वैल्यू z रे पकाओ पुनी R2 रो वैल्यू R रो सेकंड लाइन रो z रे पकाओ यदि समान आसुची z कोऑर्डिनेट ताहाले हमें बुझु जदी जे दे आर इंटरसेक्टिंग किनु ए क्वेश्चन ऑलरेडी मेंशन अछि जे दे आर इंटरसेक्टिंग तो इंटरसेक्टिंग बाय पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पई पॉइंट मिलि जिवो तापर तमे ताले से जिंस करि छ नेक्स्ट पॉइंट मिल गला पॉइंट मिलला परे प्लेन दिस इफ ax + by + cz = d इज द इक्वेशन ऑफ प्लेन पासिंग थ्रू द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ L1 एंड L2 एंड परपेंडिकुलर टू P1 एंड P2 देखो गोटा प्लेन रो इक्वेशन पाई हम कोन कोन दरकार सर पॉइंट और डीआरएस अर्थात देखो फर्स्ट L1 और L2 को सॉल्व करले से पॉइंट मिल जिवो यस सर तो सपोज पॉइंट रहला 1 2 3 सपोज कंसीडर करू छी पॉइंट रहला 1 2 3 सॉरी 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 पॉइंट सपोज सी आसीला 1 2 3 पॉइंट बर्तन डीआरएस ऑफ नॉर्मल जणा नाही डीआरएस ऑफ नॉर्मल जणा नाही तो डीआरएस ऑफ नॉर्मल को हम निकली ए बी सी डीआरएस ऑफ नॉर्मल त को नै जाउ छी ए बी सी डीआरएस ऑफ नॉर्मल गोटे मिनट टिके प्लेन लाइन रो बर्तन जदि डीआरएस नॉर्मल है एबीसी से कह फास्ट प्लेन सहित परपेंडिकुलर ताले जदि दीटा प्लेन परपेंडिकुलर हुए ताले हम जानते हैं A1 A2 प्लस B1 B2 प्लस C1 C2 इक्वल जीरो माने कौन हम 7A प्लस बी प्लस 2C दिस इक्वल जीरो सेकंड प्लेन सहित भी परपेंडिकुलर ताले सेतुर भी परपेंडिकुलर हेले ए आसीबो 3a प्लस 5b माइनस 6c दिस इक्वल टू 0 ताले वर्तमान दीटा इक्वेशन आसीला वर्तमान आकु जो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड सॉल्व करन सेटा जणा आसी ना नाही हम एमती नबा
ए माइनस बी सी इक्वल सिंबल दे दियो माने ए बाई माइनस बी बाई इक्वल टू सी बाई ए नौच ए पाई नौच ताले एटा पूरा हटि जीवो ताले कोन हबो माइनस दिस इनटू दिस 1 इनटू माइनस 6 हला माइनस 6 5 इनटू 2 हला 10 ताले माइनस 6 माइनस 10 माइनस बी जे ताले नौच एटा पूरा हटि जीवो ताले एटा इमि रहयो 7 इनटू माइनस 6 माइनस 3 इनटू 2 7 6 जा माइनस 42 माइनस 3 2 जा 6 जेतले सी नौच सेटा हटि गेले 7 5 जा 35 माइनस 3 ताले एटा हबो ए बाई माइनस 16 बी बाई 48 इक्वल टू सी बाई 32 गोटे काम कर 8 रे कैंसल कर दियो माइनस 2 8 6 जा 48 8 4 जा 32 आउर भी कैंसल हो 16 कैंसल हो जाता माइनस 1 3 2 ताले ए बी सी हला डीआरएस ऑफ नॉर्मल ता सर जे प्रोपोर्शनल सी भी डीआरएस ऑफ नॉर्मल हो माइनस 1 2 बर्तन सॉल्व कर के पॉइंट मिल जो मु पॉइंट कंसीडर करती एटा एमिति किंतु नॉट नेसेसरी कि 1 2 3 आसी मु लेट इट बी ताले बर्तन इक्वेशन कोन होबो ए जो फार्मूला ने यूज कर दबो ए इनटू x minus x naught plus b into y minus y naught plus c into z minus z naught this equal to 0 tapras jibo bujhela la detail kari ye sir ta jodi ame vector form re kariya mane line of intersection ta points ta pai gale tapas de chi ki mane ax plus by plane ta hoji perpendicular to p1 and p2 माने जो ये दे जे तब त नॉर्मल त जदी हम एमते b1 क्रॉस b2 कर दबा त नॉर्मल वेक्टर ता आसी जीव त पर r dot n equal to a dot n करले त इक्वेशन क्रॉस प्रोडक्ट कर परि हो क्रॉस प्रोडक्ट से एकटा कथा होनी कि मु ए जो मेथड ऑफ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन यूज करू छी सेटा से क्रॉस प्रोडक्ट रो मेथड नो कि से डिटरमिनेंट रो मेथड नो हां सर हां एकका ही कथा जो हड करबो समान हां सर लेंथियर कोटा हो एटा ना सेटा दीटा समान हो दीटा समान टाइम कंज्यूम करबो आज्ञा तू जदि सुन तू एक्चुअली देखे मु को करे मु टोटल जस्ट वन सेकंड सर क्लास चल जा हेलो हां न मु देखिनि मु त समित पळैथिला मु क्लास चल जेबे मु 12 टा फोन कर जे हां हां मु सुन मु सबळ पै मोर ए मेथड अक्वेंटेड तो मींस कार्टेशियन फॉर्म डा तो जदि तो अगरो सॉल्व करिचु तू बेटर मेथड रे चले भी किछ असुविधा नै नेक्स्ट आउ कोडा को सर 13 नंबर 13 ओके इक्वेशन ऑफ द प्लेन कंटेनिंग द लाइन दिस एंड परपेंडिकुलर टू द प्लेन कंटेनिंग द स्ट्रेट लाइन दिस एंड दिस जस्ट वन सेकंड इक्वेशन ऑफ द प्लेन कंटेनिंग द लाइन दिस एंड परपेंडिकुलर टू द प्लेन कंटेनिंग द लाइंस this and this okay tale first required plane ta jo line ko contain karchi line upar je konsi point noba seta plane upar point hobo tale plane upar gota point amu mili gala 0 0 0 kai ki jo line equation achi line equation ye deichi x by 2 equal to y by 3 equal to z by 4 tale line upar clearly point rahila gota point hala 0 0 0 au drs of the line hala 2 3 4 नेक्स्ट कथा एंड परपेंडिकुलर टू द प्लेन कंटेनिंग द स्ट्रेट लाइंस दिस एंड दिस रिक्वायर्ड प्लेन टा आ गुड प्लेन से द परपेंडिकुलर जहां ऊपर ए लाइन टा अछि 3 4 2 गुटे मिनट जदी प्लेन टा आ गुड प्लेन से द परपेंडिकुलर
से प्लेन ऊपरे गोटे लाइन अछि तले प्लेन नो रिक्वायर्ड प्लेन सॉरी एटा खाली गोटे मिनिट रो रिक्वायर्ड प्लेन ये एक प्लेन से पर प्लेन ऊपरे लाइन अछि लाइन नॉर्मल पे तसे तो नॉर्मल पे तसे तो क्वेश्चन रेट भूल हुई परपेंडिकुलर ऑफ कट ओ हो हो सॉरी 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 मु बाबू छी अरे एटा बहुत इजी क्वेश्चन रे सुन मु क्वेश्चन टा को एपटे तरतर माने को कला प्रॉपर्ली पढी नथली मु बाबू थली जे आउ दीटा डिफरेंट प्लेन से परपेंडिकुलर फर्स्ट प्लेन टा ए लाइन को कंसीडर कर छी सेकंड प्लेन टा आउट लाइन को कंसीडर कर छी किंतु एटा को कहि छी परपेंडिकुलर टू द प्लेन कंटेनिंग द स्ट्रेट लाइंस माने रिक्वायर्ड प्लेन रिक्वायर्ड प्लेन टा आउ गोटे प्लेन सहित परपेंडिकुलर जो प्लेन सहित परपेंडिकुलर ता ऊपर दीटा लाइन अछि बुझि पारल कि एबे क्वेश्चन टा यस सर मु भाबुथली परपेंडिकुलर टू टू प्लेन्स कंटेनिंग द लाइंस दिस एंड दिस माने गोटे प्लेन टा x / 3 y / 4 z / 2 को कंटेन करूची आउ गोटे प्लेन टा x / 4 y / 2 z / 3 को कंटेन करूची ना नुह क्वेश्चन कहिची परपेंडिकुलर टू द प्लेन कंटेनिंग द स्ट्रेट लाइंस दिस एंड दिस माने गोटे सिंगल प्लेन अछि जे कि ए दिटा लाइन को कंटेन करूची ताले वर्तमान से जो सेकंड जो प्लेन टा अछि जो दिटा लाइन को कंटेन करूची तार इक्वेशन हम बाहर कर परबा देखो एटा हला रिक्वायर्ड प्लेन कथा रिक्वायर्ड प्लेन रो पॉइंट हला दिस आउ तारो डीआरएस ऑफ नॉर्मल को ए बी सी नै जाओ डीआरएस ऑफ नॉर्मल सपोज ए बी सी ताले जदी ए प्लेन उपरे गोटे प्लेन उपरे गोटे लाइन रहिला ताले नॉर्मल टा से लाइन से तो परपेंडिकुलर हबो कि नै यस सर ताले एतु गोटे इक्वेशन आसीबो ए बी सी रे एटी जो देखो स्टार्टिंग रो आउटर कहू छी देखो रिक्वायर्ड प्लेन कंटेन्स दिस लाइन तले लाइन ऊपर जो पॉइंट आइटा भी प्लेन ऊपर गोटे पॉइंट हबो लाइन नो डीआरएस दे छी 2 3 4 प्लेन नो नॉर्मल डीआरएस नली ए बी सी तो लाइन आ प्लेन नो नॉर्मल से माने परपेंडिकुलर हेबे गोटे ए बी सी रे गोटे इक्वेशन हेबे मिलि परिबो की मैं स्टिल बुझी पारु ना सर एटा 2a + 2 बिजु 3b + 4c हां सेटा अरे यस कथा जदी देखो एटा ए सुना पुन वीडियो ऑन कर छु तमे क्लियर हे पन कोंती यू सी देखो मो पाम ता हला गोटे प्लेन आ ऊपर एटा हला तार नॉर्मल गोटे लाइन एमती जाइ ए जो मो फिंगर टा तले ए जो नॉर्मल को मो शिफ्ट करि परबि नै बा लाइन को माने नॉर्मल राइट भी आसी परबो तले प्लेन ऊपर जे कोन से गोटे लाइन रहिबो सपोज मो ए जो फिंगर टा हला गोटे लाइन एटा हला नॉर्मल तले एदिरे हम परपेंडिकुलर कहबे कि नै बुझि परलो आज्ञा सर ओके सो नाउ आज्ञा सर द प्लेन नो इक्वेशन जोटा दै छी x by 2, y by 3, z by 4, ताले प्लेन ऊपर गोटे पॉइंट हमको मिल गला 0 0 0 गोटे पॉइंट प्लेन नो नॉर्मल डीआरएस नली ए बी सी लाइन नो डीआरएस अछि 2 3 4 ताले गोटे इक्वेशन हमको मिलला 2a + 3b + 4c दिस इक्वल टू 0 एटा इक्वेशन 1 रखितो बर्तन सेकंड प्लेन रो इक्वेशन बाहर करे ट्राई करिया कने रिक्वायर्ड प्लेन रा सेकंड प्लेन से द परपेंडिकुलर सेकंड प्लेन नो सपोज नॉर्मल रो डीआरएस नो छी स्मॉल ए स्मॉल बी स्मॉल सी सेकंड प्लेन ऊपर डेफिनेटली पॉइंट आ गो 0 0 0 काई की ता ऊपर जो दीटा भी लाइन दे छी
x by 3, y by 4, z by 2, x by 4, y by 2, z by 3. दीटा करे, point टा 0, 0, 0 भले आची. Next, जदि R और normal और DRS अची ABC, second plane रो, तले एटा कोड़ equation आची बो, 3A plus 4B plus 2C, this equal to 0, 4A plus 2B plus 3C, this equal to 0, बुझी हो जिक नाइं, एजे, चले बर्तमान आकु हां a by 4 3 जा 12 12 minus 4 हला 8 equal to b by sorry minus b by 3 3 जा 9 4 2 जा 8 9 minus 8 हला 1 equal to c by एडा कटला 3 2 जा 6 4 4 जा 16 हला minus 10 ताले r normal drs नी परिबा 8 minus 1, minus 10. कोड़ा, second plane ना normal DRS अला इया. ताले, first plane ता second plane साथ जदी perpendicular, ताले, आमें आउट equation पाई परिवा, कोड़ 8 into capital A, minus B, minus 10 C, this equal to 0. जानी हला? तापरे, first कोड़ equation आस्ची, आउट equation आस्ची, एबे ABC ने solve भेजीगो. लास्ट पार्ट बुझी गला नी ये सर बुझी गला ना लास्ट पार्ट आउट हो गई ओके ठीक है नेक्स्ट आपको ना डाउट को सर अपन जब हम वेक्टर फॉर्म रे करते हैं तलड़ा किम थी इतना था एही तरह तो हेई जाउ जे पूर्ण टाइम वेक्टर फॉर्म ये करी पूर्ण खराब कर छी सेई क्रॉस प्रोडक्ट नै दना एकर ऐसा क्रॉस प्रोडक्ट कर ले त माने 8 1 minus 10 सेती जाय आसी गला से तापर पूर्ण सेती टार क्रॉस प्रोडक्ट नबो को डरो 2a plus 3b plus 4c फर्स्ट इक्वेशन ना नॉर्मल आ सेकंड इक्वेशन नॉर्मल 8 minus 1 minus 10 तार क्रॉस प्रोडक्ट 0 0 0 रहला पॉइंट तो 0 0 0 रहइबो हां सर हेई गला आप उड़ा को सर 19 नंबर 19 ए लाइन विद पॉजिटिव डायरेक्शन कोसाइन पासेस थ्रू द पॉइंट दिस मेक्स इक्वल एंगल विद द कोऑर्डिनेट एक्सिस द लाइन मीट्स द प्लेन दिस एट द पॉइंट Q द लेंथ ऑफ द लाइन सेगमेंट तू कौन ये गोले खाली जे एडवांस क्वेश्चन भाभी की ही तू डाउट पूछ चुक रे ना एक्चुअली सर सेटा हेडलाइन इज सर सेम कोच कोच बुझो फर्स्ट कथा लाइन विथ पॉजिटिव डायरेक्शन कोसाइन पासेस थ्रू द पॉइंट 2 माइनस 1 2 मेक्स इक्वल एंगल विथ द कोऑर्डिनेट एक्सिस सेति की डाटा रे लाइन ने इक्वेशन हम कहि परिबे कि भाबिलु टिके कांसेप्चुअल टिके भाग मेक्स इक्वल एंगल विथ द कोऑर्डिनेट एक्सिस त माने अल्फा इक्वल टू बीटा इक्वल टू गामा जदि अल्फा बीटा गामा इक्वल हैला तले एलएमएन इक्वल हबो तले डायरेक्शन कोसाइन कोण हबो कहि परिबु कि स्टूडेंट्स एनीवन मो क्वेश्चन बुझि परतुबो मते लाइन नो इक्वेशन दरकार लाइन नो इक्वेशन पई पॉइंट दरकार आ लाइन नो डीआरएस दरकार पॉइंट आ जणा आछि 2 माइनस 1 2 किंतु डीआरएस जणा नै डीआरएस किछि गोटे डाटा गिवन अछि सेतुर मु डीआरएस बार करि कहै छी मेक्स इक्वल एंगल विथ द कोऑर्डिनेट एक्सिस से त इक्वल एंगल माने फर्स्ट कांसेप्ट माने पका जेतरा बुझैतिलि डायरेक्शन कोसाइन डायरेक्शन रेशियो बत जे जदि लाइन टा अल्फा बीटा गामा विथ एक्स वाई एंड जेड एक्सिस सेटा प्लस और माइनस 1/√3 हबो हां प्लस अच्छा एठी को कहै छी पॉजिटिव डायरेक्शन कोसाइन ताले अगेन एल हबो 1/√3 एम बी हबो 1/√3 एन एल एम एन तीन डंग 1/√3 आसीबो समस्त बुझी पाललो एटा को रूल लो आसीला अरे क्लियर कथा एल इक्वल टू एम इक्वल टू एन किछ गद दळ मो भाग्य रे पडि जंदी से जानी परु ना दी नो नाही नाही मु तव अपॉइंटेड कोन ने मजा रे कहली एटा 1 बोल एल स्क्वायर प्लस एम स्क्वायर प्लस एन स्क्वायर इक्वल टू 1 तो एटा इक्वल माने 3l स्क्वायर इक्वल टू 1
सो एल इक्वल टू प्लस माइनस वन बाय रूट थ्री ताले आर डीसीएस जदि पॉजिटिव हैला ताले डीसीएस हबो वन बाय रूट थ्री वन बाय रूट थ्री वन बाय रूट थ्री ताले डीआरएस कौन हबा आर आर डीआरएस एबे देखो मु आ किछि भी लेखिबिनि एबे लाइन द इक्वेशन बाहर जीवो x minus 2 by 1 equal to y minus y plus 1 by 1 equal to z minus 2 by 1 सेटा को अच्छा से कोई से लाइन टा मीट्स द प्लेन दिस एट पॉइंट q त माने से लाइन और प्लेन रो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन दरकार लाइन और प्लेन रो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन के बारे करन माने अछि एटा भी बुझै छि मु कोन लाइन इक्वेशन को लैम्डा ले जाओ x y z इन टर्म्स ऑफ लैम्डा बाहर कर दियो जदी एटा हला प्लेन आउ एटा हला गोटे लाइन से एटी गोटे कणा करिक एमती बाहर जाउछि तले ए जो पॉइंट आ लाइन नो इक्वेशन टा को मु लैम्डा नै गले तले एटी एक्स वाई जेड इन टर्म्स ऑफ लैम्डा आसीबो तले ए पॉइंट टा को मु लैम्डा हिसाब रे नै परिबी तापर सेटा से प्लेन नो इक्वेशन को ए प्लेन नो इक्वेशन को भी सटिस्फाई करिवो सेटु लैम्डा वैल्यू बाहर जीवो बुझियो जना बुझियोनी आगे सर तापर तले पॉइंट आ मिलि गेलो तापर पी क्यू रो ले लाइन सेगमेंट पी क्यू डिस्टेंस फार्मूला अप्लाई हो दिनेश ओके गौरव यस सर बुझु छु ना किछि ना सेमति खाली क्लास अटेंड करजो सर बुझु छी अच्छा हां तेजस्विनी तू फास्ट फास्ट डाउट पचर तुले अब टोटल साइलेंट हो जाई छु नहीं सर मते नेटवर्क प्रॉब्लम थिला त हम क्लास कर नथली अच्छा अच्छा सुनो स्टूडेंट्स मोर माने तमको एति कहया कथा utilize your time wisely jodi tumku lagu je class attend kar I don't know about you have paid the fees or not I don't bother about that kare tumane mate fees do na you are paying fees to Vidyasagar classes Vidyasagar classes mate ja pay kariba seta that's a separate thing tumhe class attend karo na karo they will have to pay me apart from that mu eti kahya katha je jodi tumku lagu je class re time waste hochi don't attend the classes a jodi time waste kariki jodi eti na bujhi ke jibo then tar kichhi value nahi कारण टाइम इज बहुत टाइम इज प्रेसियस ओके तो मोर रिक्वेस्ट है कि तुम माने जे पंद न बुझिच कुह सर बुझांतु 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 एज लॉन्ग एज न बुझिच मु बुझेबी टाइम इज शॉर्ट हमें ये करि परिबनी सब चैप्टर कवर अप करि परिबनी बट जति पॉसिबल त हमें कवर अप करि परिबा एटलीस्ट 25 क्वेश्चंस तो तमे तुम मिनिमम टा 15 सुन एक्चुअली एटा भी जानी थाओ जे तुम्हें जेई मेन रे तुम 25 रु 25 करिबार नै जदि एटलीस्ट तुम्हें 12टा क्वेश्चन करेक्टली करूछ लास्ट लास्ट जो जनवरी जे मेन रूम कहू छी जे पिला 13टा क्वेश्चन करेक्ट 13 क्वेश्चंस करेक्टली करिची मैं टोटल अटेम्प्ट करथला मोर स्टूडेंट जने जे आज ये जो जिंसरा 47टा डाउट मते पचारथिला 15टा अटेम्प्ट करथिला से तो 13टा करेक्ट 2टा इनकरेक्ट तार मैथ रे परसेंटाइल रहला 97 पॉइंट समथिंग जदी से 2टा इनकरेक्ट न करथंता ताले तार परसेंटाइल ता 98 पॉइंट माने 99 पाखा पके जाइथंता लास्ट जो मार्क कथा कहू छी तो तुम को तमे ट्राई करबो सब तो क्वेश्चन करिया नै मैथ पई 1 आवर ही टाइम दबो करे सुन 1 आवर की 1 आवर 10 मिनट्स जाय दे परबो करे केमिस्ट्री तमे क्विकली कर परबो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री जे जे मन रखितिबो से कर दबो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री भी सेमती किछटा फार्मूला बेस्ड थाय फिजिकल केमिस्ट्री कैलकुलेशन थाय आ फिजिक्स रे तो कैलकुलेशन रहिबो रहिबो किछटा थ्योरी क्वेश्चन रहो किंतु मैथमेटिक्स माने टोटल कैलकुलेशन ही कैलकुलेशन सबुतक क्वेश्चन ने कैलकुलेशन करिया पड़िबो तो तमे जदि 12टा क्वेश्चन करेक्टली करछो ना यू विल गेट ए डिसेंट परसेंटाइल मैथ रे तो तेंको सबुतक क्वेश्चन करेने जति कि चैप्टर पूरा प्रॉपर्ली तमे कॉन्फिडेंट अछो सेति करिबो आ गोटे जिंस तमे कहबन जे सर इमिति कहजनी मु मैथ इफ यू आर नॉट सुपर ब्रिलियंट देन डोंट अटेम्प्ट इंटीग्रेशन क्वेश्चन ऑफ जेई मेन कने इंटीग्रेशन गोटे जिंस सेटा रो को कहलो केबे डायरेक्ट क्वेश्चन आसीबोनी सबले इनडायरेक्ट क्वेश्चन तो सेति लागि तार थिंकिंग पावर माने जणकर थिंकिंग पावर से तले से कहबा दरकार जे क्वेश्चन को केमिति कन्वर्ट करियो तो ए जो 3D रो क्वेश्चन वेक्टर रो क्वेश्चन मैट्रिक्स डिटरमिनेंट रो क्वेश्चन एगुडा डायरेक्ट क्वेश्चन हि जे पिरो ओके एनीवे
हाँ नेक्स्ट डाउट को आप कुछ नहीं डाउट 27 रे डीआरएस जानी हो छे किंतु व्हाट अ मिनट द इक्वेशन ऑफ लाइन ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ द प्लेन दिस कैन बी रिटन एज अच्छा पॉइंट अच्छा कोटा को जीरो वाली यूज करिनी ना कि ओ ठीक अछि गोटे काम करबा सुन आगे ये करबा एजे एठी ऑप्शन पई हमें जीवा माने कोन कहलु आगे डीआरएस कथा लबा आगे लाइन ऑफ पॉइंट न करी कि आगे डीआरएस लबा डीआरएस नेले फर्स्ट अब ए प्लस 2b प्लस c इक्वल 0 सर माइनस 2 3 माइनस 4 आछ डीआरएस कते आछ माइनस 2 3 माइनस 4 माइनस 2 3 माइनस 4 बा एटा को हमें ये करी परबा 2 माइनस थ्री और फोर से बड़ा ऑप्शन अच्छी कि नहीं देखते हो टू माइनस थ्री फोर दीटा ऑप्शन अच्छी कोटा रे ऑप्शन ए रे आउ ऑप्शन सी रे ओके ताले सेतुरु वर्तमान ऑप्शन ए पाई पॉइंट आ नबा पॉइंट आ हला टू माइनस वन थ्री ए जो पॉइंट आ जो लाइन ऊपर पॉइंट हला सेटा दीटा को प्लेन को सटिस्फाई करिया दरकार पके देखिबा बुझी पार ना जदि एटा गोटे प्लेन अछि आ ये आ गोटे प्लेन अछि अंकर एटा ला लाइन ऑफ इंटरसेक्शन तो लाइन ऊपर जे कोनसी गोटे पॉइंट हबो सेटा फर्स्ट प्लेन को सेकंड प्लेन दुटा को सटिस्फाई कर दरकार जे 2 माइनस 1 3 पकोउछु 2 माइनस 2 0 हे गेला प्लस 3 फर्स्ट को सटिस्फाई करूछि एठी पकेले 6 2 जे 12 माइनस 8 हला 4 3 3 जे 9 9 प्लस 4 13 सटिस्फाई करूछि अच्छा सेकंड आ देखि दबा ऑप्शन सी देखि दबा ऑप्शन सी रे पॉइंट हला माइनस टू वन थ्री एटा जदि फर्स्ट प्लेन पकोउछि माइनस टू प्लस टू माइनस टू प्लस टू जीरो थ्री होउछि फर्स्ट प्लेन को सटिस्फाई करूछि सेकंड प्लेन को माइनस ट्वेल्व प्लस एट माइनस ट्वेल्व प्लस एट हला माइनस फोर प्लस नाइन नाइन माइनस फोर हला फाइव सेकंड को सटिस्फाई करनि ताले एटा हबनि आरटा हबो एटा माने ऑप्शन ए बुझी पार लो यस सर नेक्स्ट 32 32 कंसीडर द प्लेन दिस एंड दिस द पैरामीट्रिक इक्वेशन ऑफ द लाइन ऑफ द इंटरसेक्शन ऑफ द प्लेन्स आर दिस द वेक्टर 49 के 2j के 15 के के इज पैरेलल टू द लाइन ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ द गिवन प्लेन्स अच्छा फर्स्ट प्लेन रो जो अगर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बाहर करियो माने सॉरी लाइन ऑफ इंटरसेक्शन तब कार्टेशियन फॉर्म में आएगी एड देखे जो पैरामेट्रिक फॉर्मूला दी जी x इक्वल टू 3 प्लस 14 t y इक्वल टू 1 प्लस 2 t z इक्वल टू 15 t तले जदी सेटा को मु t को सिंगल करू जी तले से जो स्टेटमेंट 1 रु लाइन ऑफ इक्वेशन ये हबो x माइनस 3 बाय 14 इक्वल टू y माइनस 1 बाय 2 इक्वल टू z बाय 15 ताने पॉइंट आ हला 3 1 0 स्टेटमेंट 1 टा करेक्ट अछि ने केमि देखिए सुनो ता माने ए जो प्लेन नो इक्वेशन रो ताको जतले हमर लाइन नो इक्वेशन को सिमेट्रिकल फॉर्म कन्वर्ट करे पड़ो ताले z 0 पुट करियो पड़ो मु देखो दी प्रकार वेरे कहूची त माने एटू हमें जानि गले जो स्टेटमेंट रे देई छी z 0 बोली पुट कराई छी z 0 पुट करले ओटा हो 3x - 6y 15 बाय x - 2y 5 फर्स्ट प्लेन रो सेकंड रे 2x प्लस y इक्वल टू 5 ताले इधर वो 2 मल्टीप्लाई कर दियो 4x प्लस 2y इक्वल टू 10 ताले दीना वो ऐड कर ले
5x equal to 15 तले x equal to 15 by 5 है ला 3 point 3 अच्छे हाँ x है ला 3 x अगर 3 बोका ये ठी 2 3 जस 6 6 plus y equal to 5 तले y है ला minus 1 तले point है ला 3 comma minus 1 comma 0 ठीक अच्छे तापर DRS of normal दरकार DRS of normal पाई sorry DRS of normal को DRS of the line तब वो ABC नहीं जाओ तो ले यार सिर्फ 3A minus 6B minus 2C this equal to 0 2A plus B minus 2C this equal to 0 A minus B C and about 12 minus 6 into minus 2 12 minus minus 2 14 minus B nele minus 6 minus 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 6 minus minus 4 minus 6 plus 4 hella minus 2 C by 3 3 plus 12 हैला 15 चले DRS रहेला 14 to 15 हाँ ठीक है जी चले statement 1 टा correct हैला तो statement 2 को जी तो vector 14 i cap plus 2 j cap plus 15 k cap is parallel to the line of intersection of the given planes ठीक है जी statement 2 भी correct statement 2 is correct explanation of statement 1 is correct statement 2 is correct statement 2 is not a correct explanation for statement statement 2 is not a puny statement first data option with root and over can I see out the option the car you know he okay lost it can I'm a statement 1 correct statement 2 be correct as to a jay would you know statement 1 correct statement 2 correct can be a lot yes sir let me check it a topic 4 na topic 4 topic 2 of some this 49k plus 2jk plus 15k is parallel to the line of intersection of the given planes statement 1 is correct statement 2 is हम पॉइंट टा कौन आछी रे तो 310 310 हेले ना एदिर कुछ सॉल्व करसिले ठीक टा जे 3 माइनस 0 तले स्टेटमेंट 1 टा इनकरेक्ट अछि जानी पाल ना रे मुझे हम कंफ्यूज आईआईटी रे ये थोड़ा छोटिया छोटिया भूल ही जाए मुझे सॉल्व कर ली एक्स्ट्रा 3 आसीला वाई टा माइनस 1 आसीला जेड टा 0 तो नहीं है जी ताले आउ डीआरएस आसीला 14 टू 15 पॉइंट टा मिलला डीआरएस मिलला पॉइंट हला 3 माइनस 1 0 डीआरएस ऑफ डीआरएस हला 14 to 15 तले इक्वेशन अब
x minus 3 by 14, y plus 1 by 2, z by 15, t होगी, तले x ही जीवा, 14 t plus 3, y ही जीवा 2 t minus 1, z ही जीवा 15 t. किंतु देखो स्टेटमेंट 1 रे, y अच्छी 2 t plus 1. तब स्टेटमेंट 1 ही जीन करे, बुझे ला? ऑप्शन डी 32 ऑप्शन दिल्ली यदि 2t plus 1 जगह रे 2t minus 1 था तो स्टेटमेंट 1 इज करेक्ट स्टेटमेंट 2 इज करेक्ट बट स्टेटमेंट 2 इज नॉट ए करेक्ट एक्सप्लेनेशन फॉर यदि y जगह रे 2t minus 1 था तो ऑप्शन बी करेक्ट ही था बुझी हला नेक्स्ट नेक्स्ट कोड डाउट को सर तीनटा प्लेन के भी म्यूचुअली परपेंडिकुलर टू ईच अदर है के रही परिबे अरे भाबनो एक्स वाई प्लेन वाई जेड प्लेन जेड एक्स प्लेन एक्स वाई प्लेन वाई जेड प्लेन अच्छा तू भाभी जो रूम रे बसछु फ्लोर जदे से तीन टा प्लेन म्यूचुअली परपेंडिकुलर हला त त नॉर्मल सब कोन होबो म्यूचुअली परपेंडिकुलर हबे अरे सुनो भाबनो सुनो सुनो जयश्री तू जो रूम रे बसछु गोटे रूम रे बसथिबु नै ने Again. जो रूम रे बसी छु ता फ्लोर ता हला गोटे प्लेन तो बैक साइड रे गोटे वॉल थिबो सेटा गोटे प्लेन तो राइट साइड रे गोटे वॉल थिबो सेटा गोटे प्लेन से माने म्यूचुअली परपेंडिकुलर किनो हां तारे फ्लोर ऊपर जो प्लेन ता तार नॉर्मल कोण हबो बाकी दीटा प्लेन नो लाइन ऑफ इंटरसेक्शन जो दीटा वॉल जो मिसुजन जो कॉर्नर रे आगे सेटा तार नॉर्मल सब बुझि ती हाँ आवे एक्सप्लेन करने का दरकार नहीं बोलते ना ना अच्छा नेक्स्ट आप जोड़ ले रीडर कंफ्यूजन था सिला इनका एग्जाम क्वेश्चन पढ़ने कॉरी पे रही हो यस सर ना स्टील आवरी कुछ एक्सप्लेन संभव कर अबसे अंतर तमे जहा जानतु प्लस 2 पढले बेले जहा जानिथिलो आ मु के जिंस रिफाइन कर देली एनीवे अच्छा तमे गोटे सिली क्वेश्चन बजे एक्स वाई प्लेन छि गोटे प्लेन ता एक्स वाई प्लेन क्वेश्चन बुझि पालो एक्स एक्सिस एटा हला जेड एक्सिस एटा एक्स एटा वाई एटा जेड सेम म्यूचुअली परपेंडिकुलर वर्तमान एई जो प्लेन टा एटा हला एक्स वाई प्लेन एई जो एरिया टा हला वाई जेड प्लेन एई जो तळा पटु जोटा होची एटा हला एक्स जेड प्लेन मोर क्वेश्चन ला एई जो एक्स वाई प्लेन एई जो एरिया टा तार इक्वेशन कोन सर जेड इक्वल्स टू 0 यस जेड इक्वल टू 0 करेक्ट जानी पालो ना एक्सप्लेन करबी आ अन्य माने जानी पालो ना एक्सप्लेन करी ना सर जदी एक्स हला ना ऊपर गोटा फेमस पॉइंट हला ओरिजिन आ तारो नॉर्मल रो डीआरएस जेड एक्सिस तार ता ऊपर नॉर्मल हबो कने एक्स वाई से तो परपेंडिकुलर तार डीआरएस नहीं परे 0 0 1 हला तले 0 x 0 0 y 0 1 z 0 0 सो z 0 तो मन रखि दाओ एक्स वाई प्लेन नो इक्वेशन z 0 y z प्लेन हले x 0 एबला अच्छा x एक्सिस नीचे गोटा लाइन ए जो एक्सिस टा एटा एटा नीचे गोटा लाइन आर इक्वेशन
सर y plus z equals to zero कोड x एक्सिस रो x by 1 equal to y हाँ, by x by 1 equal to y by 0 0 equal to z by 0 हाँ सही रही x एक्सिस रो इक्वेशन x by 1 equal to y by 0 equal to z by 0 अच्छा ओ स्टूडेंट्स ये सुनो अमर यूजुअली कौन कल आगुरु थिला फ्राइडे क्लास नो नोट लेकिन कल क्लास अछि मन रखत मंडे क्लास टा शिफ्ट हो फ्राइडे को कल क्लास हबो तमे जो अच्छा सिर्फ कोनिक सेक्शन टा से स्टार्ट कराबो ना रे बेटा कोनिक सेक्शन बहुत बोरिंग हो तब वेक्टर कर दो माने से स्ट्रेट लाइन हरिक जो सो अछि से सेटा कर दे कॉम्प्लेक्स नंबर सर हे जीव तापर जब थिला जो बाकी अरे बाकी सुन 15 दिन ही टाइम हो गया हमें सर सर्कल का तो सेंटर नॉर्मली जानी चाहिए हमें पैराबोला ना ना चित्र जो जितना कौन कौन लो एलिप्स जिस आ सिर्फ अच्छा सुनो स्ट्रेट लाइन कर दो बा स्ट्रेट लाइन का मेरे रिवीजन कर था ना न्यू तम को ये कौन कौन लो किसी टा क्वेश्चन पढ़ो जी मतलब फर्स्ट बेसिक कॉन्सेप्ट रो हायर को जी भी नहीं कना एबे स्ट्रेट लाइन टा हमें 2 दिन ले कंप्लीट कर परे कना एबे ये पढिले ना कोटा कहलो 3D रा प्लेन पढिले तुम कहै छी 3D रे प्लेन जहा 2D रे लाइन से या तो बहुत इजीली कंप्लीट कर परे अच्छा म तुम कहै छी जो एटा सुनो ए जो कांसेप्ट कहै छी जे 2D प्लेन रो जो एंगल बाईसेक्टर जीवो यस सर काली कहै थिले काली कहै थिले ठीक अछि सेटा गोट इंपोर्टेंट कथा ता आउ सब जिंस नै गेलो काली हमें सुनो स्ट्रेट लाइन न तमे जो बेसिक जिंस गुडा तमे जतिको एनसीईआरटी लेवल थिला सेतिको कंप्लीट कर दे थ मु किछ क्वेश्चन भी किछ पठो बेसिक कांसेप्ट रे अच्छा तमे एही जिंस केबे कांसेप्ट जे की तमे जो ये बेले कांसेप्ट ना हला पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस केबे पढी छ की जदि न पढी छ खाली हो कि ना कहि दियो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस सर गोटे एग्जांपल दियो तो गोटे इक्वेशन सुन तार पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन इक्वेशन एबळ रहे ए एक्स स्क्वायर प्लस बी वाई स्क्वायर प्लस 2 एच एक्स वाई प्लस 2 जी एक्स प्लस 2 एफ वाई प्लस सी इक्वल टू 0 एबळ पढी छ सर 11th रे सर थोर हेंड पढी छ 11th रे पढी थिले आज सर सेमती होल थोड़ा करा आए थे ला मैंने एग्जांपल दिया आए थे ला अच्छा तो मैंने सुना तो मैं स्ट्रेट लाइन एनसीडी लेवल जैसे ये कर सको करो मैं डायरेक्ट स्टार्ट करी पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है ना अगेन सर ठीक है कल इस तरह से सर आंसर टिके पढ़े थे बे जो लाइन आओ ये प्लेन रहा हाँ सब उधर को पढ़े अच्छा सुना आप और टॉपिक्स भी अच्छी थे टॉपिक लाइन एंड प्लेन टॉपिक फाइव वाला स्फीयर स्फीयर नहीं एथरे जो कौन कहलो जेई मेन रो कोर्स रो स्फीयर नहीं मतलब सिलेबस रे ता परे टॉपिक 6 ला एप्लीकेशन ऑफ वेक्टर इन 3D ज्योमेट्री कौन से तो वेक्टर कथा से जो वैल्यू वेक्टर को अच्छा हो ठीक है मु टॉपिक 6 ता हो ठीक है टॉपिक 6 रो क्वेश्चन पठे दू जी टॉपिक 5 स्फीयर टॉपिक 5 वाला स्फीयर एटा जेई मेन कोर्स रे नहीं सेटा केवल केरल सी अलगा जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी एई गुडा दिन अछि तो सेटा पठौनी टॉपिक 6 रा क्वेश्चन पठे दउ छी आउ सबरा आंसर पठे दउ छी टॉपिक 1 टू टॉपिक 6 जाय सबरा आंसर पठे दउ छी तमे मैच कर लो ओके आउ काली स्टार्ट करिम स्ट्रेट लाइन ठीक अछि देन बाय एवरीवन थैंक यू सर थैंक यू गोटे मिनट अटेंडेंस।